मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपडेट बता रहा हूँ। एग्जाम से रिलेटेड अपडेट के लिए मेरे चैनल को फॉलो कर लो। द यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर स्टेज 2 टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड 2026 इज आउट। निकल गया है यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर स्टेज 2 टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड 2026। सो ये डिटेल्स एंड तक देख लो, क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और कोई डाउट है तो मेरे से कमेंट में पूछ लेना। जो उत्तर प्रदेश पुलिस रिक्रूटमेंट एंड प्रमोशन बोर्ड है, उसने रिलीज कर दिया अराउंड 9 जनवरी 2026। एग्ज़ाम शेड्यूल है 18 और 19 जनवरी को 2026। जो एग्ज़ाम का ओवरव्यू है वो बता रहा हूँ। रिक्रूटमेंट टारगेट है 1129 पोस्ट है कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए पोस्ट फ्रॉम 2023 ड्राइव। रिटन एग्जामिनेशन अकर्ड ऑन 1 November 2025. Result on 10 December 2025. This typing test is the second stage, जो 30 WPM in English and 25 word per minute in Hindi with 85% accuracy. So guys, टाइपिंग आपको ध्यान से करना, 85% एक्यूरेसी चाहिए हिंदी में। और जो स्टेप्स हैं, यूपी की जो साइट है, ऑफिशियल साइट है UPPBPB.gov.in, वहाँ पे डायरेक्ट लिंक दिया है कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड है द्वितीय चरण की कंप्यूटर टंकण परीक्षा। सो एडमिट कार्ड इज अवेलेबल। अब वहाँ पे क्या करना है, लॉगिन करना है अपने एनरोलमेंट नंबर से, रजिस्ट्रेशन नंबर से, डेट ऑफ बर्थ से, डाउनलोड करना है, प्रिंट कर लेना है। अब वो डाउनलोड होने के बाद उसमें सबसे पहले क्या चेक करना है कि टाइपिंग टेस्ट की डेट क्या है, टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड रिलीज की डेट क्या है, अपनी सारी डिटेल्स चेक कर लेना। सो ये तो अपडेट हो गया। और अगर आपको कोई डाउट है एग्ज़ाम से रिलेटेड तो मेरे से कमेंट्स में पूछ लेना। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को फॉलो कर लो। आगे के स्टेप्स जब भी आएंगे सबसे पहले आपको पता चल जाएगा। सो थैंक्स वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे अपडेटेड, स्टे ट्यून्ड। थैंक यू। मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपडेट बता रहा हूँ। एग्ज़ाम से रिलेटेड अपडेट के लिए मेरे चैनल को फॉलो कर लो। द यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर स्टेज 2 टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड 2026 इज आउट। निकल गया है यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर स्टेज 2 टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड 2026। सो ये डिटेल्स एंड तक देख लो, क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और कोई डाउट है तो मेरे से कमेंट में पूछ लेना। जो उत्तर प्रदेश पुलिस रिक्रूटमेंट एंड प्रमोशन बोर्ड है, उसने रिलीज कर दिया अराउंड 9 जनवरी 2026। एग्ज़ाम शेड्यूल है 18 और 19 जनवरी को 2026। जो एग्ज़ाम का ओवरव्यू है वो बता रहा हूँ। रिक्रूटमेंट टारगेट है 1129 पोस्ट है कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए पोस्ट फ्रॉम 2023 ड्राइव। रिटन एग्जामिनेशन अकर्ड ऑन 1 November 2025. Result on 10 December 2025. This typing test is the second stage, जो 30 WPM in English and 25 word per minute in Hindi with 85% accuracy. So guys, टाइपिंग आपको ध्यान से करना, 85% एक्यूरेसी चाहिए हिंदी में। और जो स्टेप्स हैं, यूपी की जो साइट है, ऑफिशियल साइट है UPPBPB.gov.in, वहाँ पे डायरेक्ट लिंक दिया है कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड है द्वितीय चरण की कंप्यूटर टंकण परीक्षा। सो एडमिट कार्ड इज अवेलेबल। अब वहाँ पे क्या करना है, लॉगिन करना है अपने एनरोलमेंट नंबर से, रजिस्ट्रेशन नंबर से, डेट ऑफ बर्थ से, डाउनलोड करना है, प्रिंट कर लेना है। अब वो डाउनलोड होने के बाद उसमें सबसे पहले क्या चेक करना है कि टाइपिंग टेस्ट की डेट क्या है, टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड रिलीज की डेट क्या है, अपनी सारी डिटेल्स चेक कर लेना। सो ये तो अपडेट हो गया। और अगर आपको कोई डाउट है एग्ज़ाम से रिलेटेड तो मेरे से कमेंट्स में पूछ लेना। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को फॉलो कर लो। आगे के स्टेप्स जब भी आएंगे सबसे पहले आपको पता चल जाएगा। सो थैंक्स वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे अपडेटेड, स्टे ट्यून्ड। थैंक यू।